Hi everyone, welcome back to the current affairs series on agriculture and rural development for the NABARD exam. My name is Pooja Rawat and this is our 17th session. So before we begin our session, all those people who are watching this channel for the first time, do subscribe it and you can also press this bell icon so that you don't miss on the latest updates. You can also join our Telegram group wherein you can post your queries and you'll get notified of all the updates regarding the upcoming examination and our course, right? So let's begin our session with the first question, and it says, recently the government raised the minimum support price of paddy by rupees 72 per quintal to reach to rupees 1940 per quintal for the 2021-22 crop year. So this year the government has raised MSP of paddy, and for in fact most of the kharif crops government has increased the MSP by up to 4 to 5%. Right. So first statement here is the MSP is fixed on the recommendation of Commission for Agriculture Cost and Prices. This one is absolutely correct. So CACP is your attached office to Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. Okay. Ministry of Agriculture and Farmer Welfare attached office hai ye, and it recommends on your MSP, like what should be the MSP for the current year. Right. And then the Cabinet Committee on Economic Affairs, that is CCA, takes a final decisions on the level of MSP. So this is also correct. This committee is a Central Committee on Economic Affairs and it decides on the MSP. So it basically announces your MSP, right? The final decision is with this committee, and your CACP will recommend this committee what should be the MSP for the current year. So both of these statements are correct, right? So let's talk about MSP in detail. So what is MSP? This is the rate at which the government buys grain from farmers, right? ये एक rate है, एक price है जिसमें जो government है वो farmers से procure करती है agriculture produce को. The reason behind the MSP, to launch MSP, was to counter the price volatility of agriculture commodity. तो agriculture produce जो होता है आपका राइस, वीट, सीरियल्स, पल्सेस और ऑयल्स जो है, इसके प्राइस में काफ़ी वॉलेटिलिटी होती है ड्यू टू अ लॉट ऑफ फैक्टर्स लाइक योर मार्केट फोर्सेस जो हैं आपकी, जैसे सप्लाई और डिमांड है उसमें अगर मिसमैच हो जाता है तो प्राइस काफ़ी वेरी करता है. ठीक है, सप्लाई बहुत ज़्यादा है, प्रोड्यूस बहुत अच्छा हो गया है किसी ईयर में, राइट, लेकिन डिमांड उतनी नहीं है तो प्राइस वुड फॉल. सो इन दैट कंडीशन द गवर्नमेंट वुड कम टू हेल्प दीज फार्मर्स to get a fair price for their produce, right? So to counter this price volatility of agriculture commodity due to the factors like variation in their supply, right, then the lack of market integration. Many times you have seen that although produce is good but farmers are not able to integrate themselves with the market, formal jo market hai jahan mandi hai jahan unhe actual mein apna jo produce hai wo sell karne, to integration nahi hota hai. तो उस केस में भी देर कैन बी अ प्राइस वोलेटिलिटी, क्यों आपका सप्लाई मार्केट में उतना नहीं पहुंच पाएगा, राइट. देन द इंफॉर्मेशन एसिमेट्री, इंफॉर्मेशन का मिसमैच होने की वजह से भी फार्मर्स को इंफॉर्मेशन नहीं है, या फिर कुछ भी इंटरनेशनल प्राइसेस में या कोई भी ऐसी तरह की न्यूज़ आती है जिसका इम्पैक्ट एग्रीकल्चर कमोडिटी पर पड़ सकते हैं, उस कंडीशन में भी कभी कभी प्राइस वोलेटिलिटी बढ़ जाती है. सो जो गवर्नमेंट आपकी होगी दैट विल कम इन टू रेस्क्यू इन दैट कंडीशन. सो द एमएसपी इज फिक्स्ड ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ सीएसीपी, वी हैव डिस्कस दिस. नाउ द फैक्टर्स टेकन इन टू कंसिडरेशन फॉर फिक्सिंग एमएसपी, नाउ व्हाट आर द फैक्टर्स दैट यू नीड टू टेक इन टू कंसिडरेशन वाइल समवन डिसाइड्स ऑन एमएसपी. व्हेन सीएसीपी डिसाइड्स ऑन एमएसपी, इट टेक केयर ऑफ मल्टीपल फैक्टर्स. ठीक है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनको वो कंसिडर करती है. दिस इस एरिया, ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड लॉट ऑफ क्वेश्चन हैज़ बीन आस्क्ड फ्रॉम दिस एरिया, सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो फर्स्ट फैक्टर इज डिमांड एंड सप्लाई, कितनी डिमांड है प्रोड्यूस की और कितना एग्जिस्टिंग सप्लाई है, कितना अवेलेबल प्रोड्यूस है. देन द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, उस प्रोड्यूस को, उस क्रॉप को ग्रो करने में कितना इन्वेस्टमेंट हुआ है, कितना कॉस्ट लगी है फार्मर की, तो ये डिसाइड किया जाता है ए टू प्लस एफ एल मेथड से. सो ए टू में आपकी सारी एग्रीकल्चर कॉस्ट हो जाती है,
जो कि इनपुट कॉस्ट होती है बेसिकली, ठीक है। इसमें क्या क्या आ जाएगा, इसमें आपका आ जाएगी सीड्स की कॉस्ट, आपके केमिकल जितने भी यूज़ होते हैं फर्टिलाइज़र उसकी कॉस्ट आ जाएगी, योर इरिगेशन कॉस्ट आ जाएगी, राइट, योर फ्यूल, लेबर कॉस्ट, ऑल दिस विल बी इंक्लूडेड इन टू ए टू। एंड देन देर इज एफएल। एफएल क्या है, एफएल फैमिली लेबर है, अनपेड लेबर, ठीक है। कि एक की अगर कोई फार्मर है उसकी पूरी फैमिली जो है वो वर्क कर रही है, बट दे आर नॉट पेड फॉर दिस वर्क, राइट। सो अनपेड जो लेबर होता है, फैमिली लेबर अनपेड जो होता है, दैट विल ऑल्सो बी इंक्लूड इन टू दिस। नाउ द प्राइस ट्रेंड्स इन द मार्केट, प्राइस ट्रेंड क्या चल रहा है, और ये जो प्राइस ट्रेंड हो रहा है इट इज़ बेस्ड ऑन बोथ डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल, ठीक है। तो डोमेस्टिक प्राइसेस क्या चल रहे हैं प्रोडक्ट के, और इंटरनेशनल प्राइसेस क्या चल रहे हैं। देन द इंटर क्रॉप प्राइस पैरिटी, ठीक है, तो जो क्रॉप है उनके बीच में कितनी इक्वालिटी है वो देखने पर देखी जाती है, उनके प्राइसेस में बेसिकली कितनी इक्वालिटी है। देन द टर्म्स ऑफ ट्रेड बिटवीन एग्रीकल्चर एंड नॉन एग्रीकल्चर, सो एग्रीकल्चर नॉन एग्रीकल्चर जो भी टर्म्स ऑफ ट्रेड हैं, यानी कि फेवरेबल टर्म्स ऑफ ट्रेड चल रहा है अगर आप इंटरनेशनल ट्रेड की अगर आप बात कर रहे हैं, ठीक है, कि कितना एक्सपोर्ट हो रहा है, कितना इम्पोर्ट हो रहा है, इफ़ यू आर एक्सपोर्टिंग मोर और यू आर इम्पोर्टिंग मोर, सो ऑल दीज फैक्टर्स आर टेकन इनटू कंसिडरेशन। एंड देन वेरियस इंटरनेशनल एंड नेशनल लॉज रिगार्डिंग द ट्रेड ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, राइट, सो ऑल दीज टर्म्स आर टेकन इनटू कंसिडरेशन। एंड अ मिनिमम ऑफ 50% इज द मार्जिन ओवर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, सो ये जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आती है देर शुड बी 50% मार्जिन, यानी कि जो आपका MSP होगा दैट शुड बी 50% मोर देन द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। सो वट एवर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम्स हेयर योर MSP वुड बी 50% मोर देन दैट, राइट। सो दिस वॉज अबाउट MSP, आई होप इट्स क्लियर। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द सेकेंड क्वेश्चन। इट सेज चूज द करेक्ट स्टेटमेंट विद रिस्पेक्ट टू फ्लाई कोकोबॉट। सो वट इज फ्लाई कोकोबॉट, let's talk about it. First statement here is, it's a gender neutral remote control gadget that hovers over coconut trees and harvests the fruit without having to climb up the tree thick tree trunks. So coconut production जब होता है, coconut आप grow करते हैं तो उसका जो बहुत बड़ा issue होता है कि coconut trees में ऊपर चढ़ के coconuts को you need to pluck those coconuts, राइट। सो फीमेल्स के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो इतने बड़े कोकोनट ट्री पे चढ़ें और देन उसको फ्रूट को जो है वो हार्वेस्ट करें, राइट। तो इट्स नॉट पॉसिबल फॉर वीमेन टू क्लाइंब अप दीज ट्रीज, राइट। सो इन ऑर्डर टू काउंटर दैट दिस गैजेट हैज़ बीन मेड, सो दिस इज़ अ ड्रोन, बेसिकली एक तरीके का ड्रोन है जो कि रिमोट से कंट्रोल किया जाता है। तो आप क्या करते हैं, इस ड्रोन की हेल्प से यू कैन प्लग दोस कोकोनट ट्रीज, नॉट ट्रीज, कोकोनट फ्रूट जो है। सेकेंड स्टेटमेंट हेयर इज, इट इज़ डेवलप्ड बाय ICAR, CCARI एंड गोवा यूनिवर्सिटी। सो दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट। सो CCARI इट्स अ रिसर्च इंस्टीट्यूट अंडर द कंट्रोल ऑफ ICAR, अंडर द एम्बिट ऑफ ICAR विच इज़ योर इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च, राइट। और CCARI क्या है आपका, दिस इज योर सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। सो कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है अलॉन्ग विद गोवा यूनिवर्सिटी, सो दे बोथ डेवलप दिस ड्रोन कॉल्ड फ्लाई कोकोबॉट, राइट। सो बोथ ऑफ दिस स्टेटमेंट आर करेक्ट है। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3। इट सेज Recently patented village rice is being exported to Ghana from Tamil Nadu. Okay, now consider the following statement with respect to village rice. So recently this village rice is being exported to Ghana. So there is this startup which is involved in this exporting this village rice, and they are promoting this village rice. सो फर्स्ट स्टेटमेंट हेयर इज, इट इज़ सोर्स डायरेक्टली फ्रॉम द फार्मर्स ऑफ थंजावर। सो तंजौर भी बोलते हैं इसको, थंजावर भी बोलते हैं, ठीक है।
So this statement is correct. So this rice is directly sourced from these farmers of Tanjore, और इसको हम राइस बोल भी बोलते हैं, राइस बोल ऑफ तमिलनाडु. ठीक है, सेकेंड स्टेटमेंट हेयर इज द विलेज राइस इज रेयर ड्यू टू इट्स लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स. अब लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स का मतलब क्या है? ठीक है, सो नॉर्मली जो आपका वाइट राइस होता है वो क्या करता है, जैसे ही आप वाइट राइस को लेते हैं देर इज अ सडन स्पाइक इन योर ग्लूकोज लेवल. तो ब्लड शुगर जो लेवल होता है वो एकदम से स्पाइक करता है, राइट, एंड देन इट कम्स डाउन. सो इट्स नॉट गुड फॉर योर हेल्थ. सो विलेज राइस का क्या है, आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम है, दैट मीन्स आपके जो ब्लड का शुगर लेवल होगा दैट विल नॉट सडनली स्पाइक, दिस विल नॉट कॉज द सडन स्पाइक इन योर ब्लड शुगर लेवल. तो इट्स गोइंग टू हेल्प द डायबिटिक पीपल. ठीक है, डायबिटिक पीपल को हेल्प करेगा. देन इसकी और जो खास बात ये है विलेज राइस की, इट्स हाई फाइबर, हाई डाइट्री फाइबर. ठीक है, इट्स रिच इन फाइबर, सो इट हैज़ लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स. इट्स रिच इन प्रोटीन, इट इज़ रिच इन प्रोटीन एंड अदर मिनरल्स ऑल्सो. सो ऑल दीज फैक्टर्स आर एसोसिएटेड विद दिस विलेज राइस, राइट, एंड इट इज़ ग्रोन इन दिस तंजौर डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु विच इज़ ऑल्सो नोन एज द राइस बोल ऑफ तमिलनाडु. So both of these statements are correct and the correct option is C. Now let's move on to the next question. Question number 4. It says Noor Jahan, a type of fruit grown only in Madhya Pradesh, is a variety of what? Your apple, mango, banana, pineapple or papaya. So you need to identify Noor Jahan. So this was in news recently basically. So Noor Jahan ka is bar jo production hai kaafi acha hua hai. So this is a variety of mango. Okay, so this is a variety of mango and it traces its origin to Afghanistan initially. ठीक है, अफगानिस्तान का ओरिजिन है इसका. देन इट ऑल्सो कॉल्ड द क्वीन ऑफ मैंगोज, इसको बोलते हैं. इसकी खास बात क्या है, इसका जो वेट होता है इट रेंजेस अराउंड 3 to 4 kg. ओके, एंड अ सिंगल मैंगो वुड कॉस्ट अराउंड 1000 rupees. ठीक है, तो इस साल प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा हुआ है मध्य प्रदेश एंड इट इज़ ओनली ग्रोन, येस इट इज़ ओनली ग्रोन इन मध्य प्रदेश एंड दैट ऑल्सो इन अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट. सो देर इज़ दिस डिस्ट्रिक्ट कॉल्ड अलीराजपुर एंड इट्स एडजेसेंट टू योर गुजरात. तो मध्य प्रदेश और गुजरात का जो बॉर्डर है वहाँ पर ये डिस्ट्रिक्ट आता है और यहाँ ही ये नूरजहाँ मैंगोज जो हैं वो ग्रो किए जाते हैं, राइट. सो इट्स अ वराइटी ऑफ मैंगो, कीप दैट इन माइंड बिकॉज नबार्ड में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रूट्स की वैरायटी वगैरह, राइट. नाउ क्वेश्चन नंबर 5. रिसेंटली ICR इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्पाइसेस रिसर्च गॉट पेटेंट फॉर ब्लैक पेपर माइक्रो न्यूट्रिएंट फॉइलर फॉर्मुलेशन. सो ब्लैक पेपर जबकि काली मिर्च है उसके लिए ICR का इंस्टीट्यूट है, रिसर्च इंस्टीट्यूट विच इज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्पाइसेस रिसर्च. And it recently got patent for its foiler formulation. So foiler, basically anything related to your leaves, जो होते हैं उनको foiler बोलते हैं. So एक micro nutrient foiler formulation बनाया है इन्होंने. ये basically एक spray type का होगा जो directly leaves में आप spray करेंगे. ठीक है, तो instead of applying it on the soil, it is directly applied on your leaves. तो इसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट है, यू नीड टू आइडेंटिफाई विच ऑफ दीज आर करेक्ट. फर्स्ट इज इट विल मेंटेन ऑप्टिमल रेशियो ऑफ सेकेंडरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स सच एज जिंक, मैग्नीशियम एंड बोरोन इन लीफ. ओके, सो दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट. नॉर्मली आपको पता है इंडिया में माइक्रो न्यूट्रिएंट डिफिशियंसी जो है वो बहुत पाई जाती है लोगों में, है ना. सो दिस पेटेंट और दिस फॉइलर स्प्रे इट्स गोइंग टू टेक केयर ऑफ द सेकेंडरी माइक्रो न्यूट्रिएंट इन द लीव्स ऑफ दिस black pepper plants. So this would be directly sprayed on your leaves and it will take care of this deficiency of zinc, magnesium and boron. Then second statement here is it enhances the quality of produce and contributes to the health of vines. So vines, all your jo climber trees hote hain unko vines bolte hain. So obviously it will increase the produce quality
and it will also take care of the micronutrient deficiency, and it's also going to basically आपके जो pest और वगैरह होते हैं उससे भी plant को protect करेगा. So both of these statement are correct and the correct option here is C. So this is it with this session. I hope you like it. In case you have any queries, you can post it down on the comment section, right? So we'll see you in the next session. Till then, take care. Bye-bye.